में आएगी ना तो भेज आएगी। मैं तो आगे नहीं जा रहा। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ फ्रीज है, वो फ्रीज पे गया, फ्रीज पे गया। वो भी सामान जा रहा तो किवाड़ में है। खड़ाई का लच्चा पा तेरी कदम भाई अपनी फोटो तो ले ले। मैं क्या पकड़ूं? पानी में लगा। अरे भाई साहब क्या करे तो या कौन मरेगा? अरे किसी से कोई यार अभी तो सब अपना बचाव करो। फ्यूज ना उड़ जाए गाड़ी। ये देख कितना नारा है। मम्मी देख, मम्मी भाई साहब निकलो निकलो। अरे पकड़ लो पकड़ लो। देखो पकड़ हो गए ओ साला। देखिए जयपुर के ब्रह्मपुरी क्षेत्र में भारी वर्षा, इसमें कई गाड़ियां डूब चुकी हैं और कई गाड़ियां तो दिख ही नहीं रही हैं और कई डूब